आज मैं सफल बिजनेसमैन बनी हूँ तो वह सिर्फ अपनी बहन की वजह से, जिसने दिन रात दूसरों की नौकरी करके मुझे पढ़ाया, अपनी खुद की पढ़ाई छोड़कर। जीनी, अब से तुम 5 साल मुझसे दूर रहोगी। दीदी, हम रोज फोन पर बात करते रहेंगे। मेरी बहन को यह पता नहीं चलना चाहिए कि मैं एक कॉस्मेटिक कंपनी की बॉस हूँ। फिर मैं अपनी दीदी से मिलने जाती हूँ। अरे जीनी, मेरी छोटी बहन, तुम हॉस्टल से वापस कब आई? दीदी, मैं सीधी बस स्टॉप से आ रही हूँ। अरे जीनी, तुम्हारे कपड़े बहुत पुराने हो गए हैं, चलो मैं तुम्हें नए कपड़े दिलाती हूँ। मैडम, आप सारा पेमेंट इस ATM कार्ड से करें। जीनी, इसे ट्राई करो, यह तुम्हारे ऊपर अच्छा लगेगा। अरे इस ड्रेस में तो मेरी बहन बहुत प्यारी लग रही है। एक तंदूरी चिकन, 2 पिज्जा एंड 3 सॉस भेज देना। अरे नहीं, ये मैंने क्या कर दिया? जीनी, कल मुझे मुंबई की एक कंपनी में इंटरव्यू देने जाना है। ठीक है दीदी, मैं आपको कल मुंबई छोड़ दूंगी। मैडम, आज हमारी कंपनी में कुछ नए लोग काम पर आए हैं। अरे दीदी, आप यहाँ कैसे आ गई? मैं हूँ